हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल ओनली किड्स केयर। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाली हैं कि छोटे बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम है तो कैसे ठीक करें। तो फ्रेंड्स, सर्दी में छोटे बच्चों को खांसी जुकाम होना एक नॉर्मल बात हो जाती है और छोटे बच्चों को हम ज़्यादा दवा दे नहीं सकते। तो फ्रेंड्स, आज इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, जैसे हमारी आने वाली और भी वीडियो आपको टाइम पे टाइम मिलती रहेंगी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। गले की खराश और खांसी को दूर करने के लिए आप हल्दी वाला दूध बेबी को दे सकते हैं, पर ये ध्यान रखें कि बच्चे को किसी तरह की एलर्जी जो है हल्दी से ना हो। अगर आपका बच्चा 2 साल से छोटा है तो आप उसे तकिया लगाकर उसका सर थोड़ा ऊंचा करके लेटाइए। इससे बच्चों को सांस लेने में आराम मिलेगा। फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स, खांसी में सबसे ज़्यादा आराम गर्म पानी के गरारे कराने से मिलता है। यदि आपका बेबी 2 साल का तो आप गर्म पानी गरारे करा का सकते बेबी हैं। 2 साल से छोटा है तो आप उसे थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी पिला सकते हैं। अगर आप ऐसा दिन में 3 बार करेंगे तो बच्चे को खांसी में ज़रूर आराम मिलेगा। साल से कम उम्र के जो बच्चे होते हैं उनको खांसी में आराम के लिए आप बच्चे की मालिश भी कर सकते हैं। मालिश से भी बच्चे के खांसी जुकाम में जो है आराम मिलता है। तो देखिए, मालिश के लिए आप सरसों के तेल में मेथी दाना, अजवाइन और लहसुन डालकर आप अच्छे से भून लीजिए और फिर इस तेल को छानकर गुनगुने होने पर आप उस तेल से बच्चे की मालिश कर सकते हैं। तो बच्चे की खांसी में आराम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं नई वीडियो के साथ।